बॉल पे दोनों ये दे दूंगा। अच्छा ये दोनों आउट है 4 बॉल में, ऐसा भाई का कहना है। चलो भाई चल, ये पहला आउट। गाइस हम आ चुके हैं न्यू ब्लॉग के साथ। तो आज हम फिर से आ चुके हैं अपने पार्क के अंदर क्रिकेट खेलने के लिए अपने दोस्तों के साथ। तो ये हमारे सारे दोस्त हैं, आप लोग देख सकते हैं जैसे। तो यहाँ पे हमारी टीम सब बढ़ चुकी है। तो चलो अब हम टॉस करते हैं। अभी एक प्लेयर हमारा जा रखा है, पता नहीं कहाँ सामान वामान लेने दुकान पे। तो चलो हम टॉस करते हैं भाई। टॉस टीम यहाँ पे टॉस करो भाई। कप्तान कौन है? कैप्टन भाई। टॉस करो भाई। हेड है भाई, ऐसे करते टॉस। अरे यार टॉस थोड़ा गड़बड़ हो गई। चलो भाई फिर से स्टार्टिंग का करो। हेड है क्या? हेड है भाई। झूठे बोल तो क्या है तेरा ज्ञानी। चलो भाई यहाँ पे हम टॉस कर लेते हैं। ओए चलो भाई टॉस करो भाई। टॉस चलो भाई टॉस करो भाई। टॉस हेड है भाई, हेड हेड है भाई, हेड है भाई, टेल्स है भाई। तो भाई मैं हम किसकी टीम में? तेरी टीम में हूँ। तो भाई यहाँ पे हम आज टॉस हार चुके हैं भाई। टीम कौन कौन है? मैं, अभिषेक और दग्गड़। हम ये 3 बंदे हैं। तो यहाँ पे हम एक शिवम, अरुण और मैं, हम एक टीम में। तो चलो भाई भाई बैट तो दे दो यार। भाई क्या बैट है? अब बोल दो आपको तुम। मिलते हैं मैच के अंदर। ठीक है भाई, बल्ला लेके आ जाओ भाई। भाई इनका आपका प्लेयर किधर है भाई? भाई हमारा एक प्लेयर शॉट है अभी। वो 2 गज का दे दे भाई इनका एक प्लेयर छोड़। ठीक है भाई फटाफट आओ यार, जल्दी आओ भाई। बल्ला लेके आओ, कुछ भी लेके आओ, फटाफट आओ। यहाँ पे भाई हम आज फिर से टॉस नहीं, कल तो हम टॉस जीत गए थे। कल टॉस जीत गए थे हम तो आराम से। आज बस टॉस हार गए, पता नहीं कैसे। इसे समझा रहा भाई, अरे कोई दिक्कत नहीं, विकेट ढंग के कर दो यार खड़ी। विकेट ढंग की कर देना यार फील्डर। भाई कितने ओवर हो रहे हैं? 3 बंदे हैं भाई, 5 या 4 ओवर। ठीक है हाँ। नहीं 5 बंदे है ना। हाँ तो 4 वोट है। 4 भाई, 4 ओवर का मैच है। ठीक है भाई, 4 ओवर का इधर मैच है भाई हमारा। तो चलो भाई हम मिलते हैं आपको सीधा गेम के अंदर। सीधा स्टार्ट करते हैं बॉल डालना। उनके प्लेयर अभी आए ही नहीं है। तो चलो भाई मिलते हैं आपको। नहीं भाई चौक उधर वाले का ठीक। 5 रुपए के। ये अरुण भाई बॉलिंग पे। बढ़िया भाई। इधर ही। क्या कर रहा है पागल? करा नहीं है भाई, लग गया। सब 4 बॉल पे दोनों ये दे दूंगा। अच्छा ये दोनों आउट है 4 बॉल में, ऐसा भाई का कहना है। चलो भाई चल, ये पहला आउट। वो मेरी जान कर दिया। खत्म। मैंने क्लियर आउट करा है। चल भाई भाई वाइट है भाई। मैं ज्यादा खुशी हो रही है, ज्यादा खुशी हो रही है। एक को आउट कर बोल तो है। लास्ट बॉल। इसने क्या बोला था कि 4 बॉल में 5 दोनों आउट है। दोनों आउट है, 4 बॉल। कोई नहीं आउट है 1 ओवर में। 3 ओवर में ऑल आउट। टारगेट क्या है? तो भाई हमारी इनिंग आ चुकी है। यहाँ पे कितने का टारगेट है भाई? 31 रन। तो चलो भाई हमें 31 रन चाहिए। मिलता है भाई बैटिंग पे आपको। 2-6 मार दे। पहला 6 1 6 और क्या कह रहे हो भाई? 4 ओवर में सब आउट हो जाएंगे। चल भाई चलो स्टार्ट करो। स्टार्ट भाई कराओ। शॉट यहाँ पे भाई, चौका, बहुत ही बेहतरीन चौका। कराओ
ओ भाई क्या ही यहाँ पे बचा है भाई, बहुत तगड़ा है। से कटी है कटवाऊंगा नीचे के बाद। चलो भाई तो भाई इस वाले घर में देखे मारी है यार, ये क्या है, ये तू बाहर मार के 3 बॉल 4 रन। आउट हो गया। क्या भाई बाहर मुझे क्या करे जाता भाई तू? 50 रन का टारगेट देने को बोला था, 4 रन। अब ये बॉलर से क्या? ये काट देना भाई। ओए यार ये तो यार आज के व्लॉग में क्या भाई, आज तो यार 1 ओवर में भाई सब खल्ला। तुम्हारी गलती नहीं, महंगा बंदा खेल रहा है यार भाई 4 रन का टारगेट है इन्हें। तो भाई देखते हो भाई, अब देखते हैं। चलो ये लग जाए यार भाई, 4 जीतने के लिए 5 रन चाहिए भाई। स्टार्ट हो रहा है क्या कर? ठीक है भाई। चलो पहली विकेट जाते हुए हमारी। पहली बॉल पहली भाई, यहाँ पे इसी बंदे ने हम सबको आउट करा 1 ओवर में। अब देखते हैं इसका क्या रिवेंज लेंगे। ये बल्ला चेंज है भाई, बल्ला चेंज। 5 रन चाहिए, तुम्हें 5 रन बनाने दे देंगे हम। चल भाई बहुत बढ़िया सिंगल चाहिए जीतने के लिए। कालू इधर मत। हाँ ठीक है, उधर इधर। आउट हो गया। ये बच्चा है अभी। हाँ कालू ये बंदा 1 ओवर में आउट करा है। अब 1 रन चाहिए और 1 प्लेयर बचा है और मेरी 2 बॉल बची है। शांत हो जा। लग जाए यार भाई, 4 जीतने के लिए 5 रन चाहिए भाई। स्टार्ट हो रहा है क्या कर? ठीक है भाई। चलो पहली विकेट जाते हुए हमारी। पहली बॉल पहली भाई, यहाँ पे इसी बंदे ने हम सबको आउट करा 1 ओवर में। अब देखते हैं इसका क्या रिवेंज लेंगे। ये बल्ला चेंज है भाई, बल्ला चेंज। 5 रन चाहिए, तुम्हें 5 रन बनाने दे देंगे हम। चल भाई बहुत बढ़िया सिंगल चाहिए जीतने के लिए। कालू इधर मत। हाँ ठीक है, उधर इधर। आउट हो गया। ये बच्चा है अभी। हाँ कालू ये बंदा 1 ओवर में आउट करा है। अब 1 रन चाहिए और 1 प्लेयर बचा है और मेरी 2 बॉल बची है। शांत हो जा। सुपर ओवर है भाई, सुपर ओवर। मर जाएगी। चौका छक्का ही नहीं है।
टारगेट दिए ने 15 रन का, 16 रन मारने ने, 1 ओवर सुपर ओवर हो रहे हैं, 1 बॉल हो चुकी है, 1 बॉल डॉट है, तो अब बस 5 बॉल रह गए। अब बने रहो 5 बॉल में, क्या ये मैच जीतेंगे? अगर नहीं जीते तो हमारा रिवेंज कंप्लीट करेंगे। चल लेके जाऊंगा चोरों के पास, छोड़ने चलूंगा। खड़ा हुआ है यार। स्टार्ट। तो 1 पे 4 चाहिए, भगवान जीतेंगे। स्टार्ट। 1 पे 4।